कफ सिरप सिंडिकेट के ऊपर की जा रही कार्रवाई के क्रम में जनपद सोनभद्र पुलिस द्वारा एक बड़ी कार्रवाई आज की जा रही है। जनपद सोनभद्र में लिखे गए अपराध संख्या 1191/25 में मुख्य अभियुक्त भोला प्रसाद जायसवाल, जो कि बनारस का रहने वाला है, इसकी अवैध संपत्तियों के ऊपर आज कार्रवाई की जा रही है। लगभग 28 करोड़ 50 लाख की चल एवं अचल संपत्ति अभियुक्त भोला प्रसाद जायसवाल एवं इनके परिवारीजन द्वारा इस अवैध धंधे में लिप्त होकर के कमाई गई है। उसी अवैध संपत्ति को 107 बीएनएसएस की कार्रवाई के अंतर्गत कुर्की के आदेश माननीय न्यायालय द्वारा 22/1/26 को दिए गए हैं। उसी के क्रम में आज जनपद सोनभद्र पुलिस द्वारा ये सभी संपत्तियां, जो कि लगभग 28 करोड़ 50 लाख की हैं, इनको कुर्क किया जा रहा है एवं आगे भी इनके द्वारा जो अवैध संपत्ति अर्जित की गई है एवं इनके अन्य परिवारिक जनों द्वारा जो अवैध संपत्ति अर्जित की गई है, उसके ऊपर भी कार्रवाई जारी रहेगी। हम लोग सीज करेंगे जो लगभग 28 करोड़ 50 लाख की प्रॉपर्टी है। पहली प्रॉपर्टी यहाँ पे है जहाँ पे आप खड़े हैं, दूसरी 2 प्रॉपर्टियाँ सिगरा थाना क्षेत्र में है। वहाँ अभी हम लोग इसके बाद यहाँ प्रक्रिया पूरी करने पे साथ में हमारे मजिस्ट्रेट भी हैं, महोदया भी हैं। यहाँ की प्रक्रिया पूरी करने के बाद हम लोग आगे की प्रक्रिया करेंगे। वाराणसी पुलिस का अच्छा सहयोग है, लगातार हम लोगों का आपस में सहयोग चल रहा है। प्रॉपर्टी का क्या आकलन होगा, क्या मूल्य होगा, लगभग कुछ अंदाजा? कुल अभी तक जितना आकलन किया गया है 28 करोड़ 50 लाख की प्रॉपर्टी अभी न्यायालय द्वारा की जाए। एनडीपीएस कोर्ट जनपद सोनभद्र द्वारा केस नंबर 41/226 अंतर्गत धारा 107 बीएनएस से संबंधित मुकदमा अपराध संख्या 1191/25, धारा 318(4), 336(3), 338, 304(2), 61(2) का बीएनएस एवं 27 का 29 एनडीपीएस एक्ट थाना रावसगंज से एसआईटी सोनभद्र बनाम भोला प्रसाद पुत्र रामदयाल A924Z कायस टोला प्रसाद घाट वाराणसी में पारित आदेश दिनांक 22/1/2026 के अनुपालन में मकान नंबर B38-2-A-63-65 मौजा तुलसीपुर वार्ड बेलूपुर की आज प्रॉपर्टी माननीय न्यायालय के आदेश के क्रम में जब्त की जा रही है, सीजर की कार्रवाई की जा रही है। आपके राज्य की खबरें, आपके शहर की खबरें सबसे पहले जानने के लिए देखते रहें अमर उजाला। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पाएं हर अपडेट। आपके राज्य की खबरें, आपके शहर की खबरें सबसे पहले जानने के लिए देखते रहें अमर उजाला। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पाएं हर अपडेट।